आखिर ये डक्स बारिश के समय ऊपर क्यों देखने लगते हैं, वो भी एक नहीं बल्कि बहुत सारे डक्स। दरअसल डक्स की पूंछ के पास एक ऑयल प्रोड्यूसिंग ग्लैंड होता है, जिससे ये बारिश के समय अपने फेदर्स को ऑयली कर लेते हैं। इससे इनके फेदर्स वाटर प्रूफ बन जाते हैं, जिससे ये बारिश में बिल्कुल भी नहीं भीगते और सीधा खड़ा रहने की वजह से पानी इनके फेदर से स्लाइड होकर आसानी से नीचे गिर जाता है। और दूसरा ये कि डक्स वाटर बर्ड्स होते हैं, जिन्हें पानी में रहना बहुत पसंद होता है। इसीलिए जब बारिश होती है तो ये मजे से बारिश में एंजॉय करते हैं।